हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे कफ सिरप के बारे में। तो दोस्तों, कफ सिरप को स्टार्ट करने से पहले हम जानेंगे खांसी के बारे में। तो खांसी दोस्तों दो तरीके की होती हैं। पहली होती है दोस्तों ड्राई कफ, जिसको हम सूखी खांसी के नाम से जानते हैं। दूसरी आती है दोस्तों वेट कफ, जिसको हम गीली खांसी के नाम से जानते हैं। अब दोस्तों वेट कफ में यहाँ पर जो है बलगम रिलीज होता है। ओके, जैसे कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो बलगम वाली खांसी को हम वेट कफ के नाम से जानते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर जानेंगे ड्राई कफ सिरप में कौन कौन सी मेडिसिन होती हैं। तो पहली होती है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, दूसरी होती है दोस्तों क्लोरफेरेनामाइन, तीसरी होती है दोस्तों फेनिलएफ्रिन। अब दोस्तों बात करेंगे हम इन मेडिसिन के यूज़ के बारे में। तो पहली मेडिसिन डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, ये क्या करती है दोस्तों, जैसे कि हमारे ब्रेन में हम जानते हैं ये कफ सेंटर होता है। इस कफ सेंटर को ये दोस्तों सप्रेस कर देती है, मतलब इसकी एक्टिविटी को क्या कर देती है, स्लो डाउन कर देती है। जैसे ही इसकी दोस्तों एक्टिविटी स्लो डाउन हो जाती है, वैसे ही हमको कफ का एहसास जो है नहीं होता है, मतलब कि हमारी खांसी यहाँ पर रुक जाती है। अब नेक्स्ट मेडिसिन होती है दोस्तों क्लोरफेरेनामाइन। ये एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिन ड्रग होती है। ये एलर्जी में काम करती है, जैसे कि हमारी रनी नोज, नाक बहना, वाटरी आइज, आंखों से पानी निकलना या छींक, मतलब कि स्नीजिंग, इसको ये रोकती है। ओके, अब नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों फेनिलएफ्रिन। इसका काम होता है दोस्तों नाक को कंजेशन से रोकना, मतलब को नाक को ठसने से रोकना। जैसे कि यहाँ पर नोज में जो है कंजेशन हो जाता है, मतलब कि यहाँ पर नाक ठस जाती है, तो इसको ये ठसने से रोकती है। अब बात करेंगे दोस्तों हम इन सिरप्स के बारे में। तो कौन कौन सी सिरप जो है ड्राई कफ के लिए यूज़ की जाती हैं। तो दोस्तों मोस्टली इन सिरप के अंत में जो है DX या DR या D लिखा आता है। ओके, तो देखिए दोस्तों, पहली है मेरे पास कोरेक्स DX, दूसरी है बेनाड्रिल DR। ओके, नेक्स्ट है रेडोकॉफ D, उसके बाद आती है कोजी फील्ड प्लस, और आती है दोस्तों कॉप्सिल्स, ड्राई कफ के लिए ये भी यूज़ होती है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों वेट कफ मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसी मेडिसिन होती हैं दोस्तों जो वेट कफ को रोकने के लिए सिरप में मिलाई जाती हैं, मतलब कि गीली खांसी को रोकने के लिए सिरप में मिलाई जाती हैं। तो इसमें होती है दोस्तों सल्ब्यूटामोल और लीबोसल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटालाइन। अब जैसे ही दोस्तों किसी भी मेडिसिन के अंत में अगर मोल आ जाए, उसका काम होता है दोस्तों ये ब्रोंको डायलेटर की तरह काम करती है। ये दोस्तों क्या करती है, जो सांस की नली होती है उसको ये फुला देती है, जैसे कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये सांस की नली को डायलेट कर देती है, इसलिए इसको बोल देते हैं दोस्तों ब्रोंको डायलेटर। अब वेट सिरप में जो दूसरी मेडिसिन होती है दोस्तों वो होती है एम्ब्रोक्सोल। इसका काम होता है दोस्तों म्यूकोलिटिक, मतलब कि जो म्यूकस होता है, जो स्प्यूटम भरा होता है दोस्तों, इसका ये लिटिक कर देगी, मतलब इसको ये ब्रेक डाउन कर देगी, ये छोटे छोटे टुकड़ों में म्यूकस को ब्रेक कर देती है। अब दोस्तों ये आसानी से जो है म्यूकस सांस की नली से बाहर आ जाता है, जैसे कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं ये म्यूकस की क्लॉगिंग है, यहाँ पर म्यूकस भरा है। अब ये मेडिसिन क्या करेगी, इस क्लॉग को जो है क्या कर देगी, तोड़ देगी। अब आसानी से दोस्तों ये बाहर फेफड़ों से बाहर निकल आएगा। ओके, वेट सिरप की जो नेक्स्ट मेडिसिन होती है दोस्तों वो होती है ग्वाइफेंसिन। इसका काम होता है दोस्तों म्यूकस या बलगम या स्प्यूटम को बाहर निकालने का इसका काम होता है फेफड़ों से। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों गीली खांसी में यूज़ होने वाली सिरप्स के बारे में। तो ये आती है दोस्तों एस्थालिन AX के नाम से, दूसरी आती है दोस्तों ब्रोजिडेक्स SF के नाम से, नेक्स्ट आती है दोस्तों कॉप्सिल्स के नाम से, और आती है दोस्तों जेनकफ AM के नाम से, और आती है दोस्तों ये जेनकॉफ सिरप के नाम से। ओके, अब ये सारी की सारी मेडिसिन दोस्तों वेट कफ में दी जाती हैं, गीली खांसी में दी जाती हैं। थैंक यू।